बहुत बादल हो चुका है। तो देख सकते हो यार, सूरज अभी डूबने वाला है। देख सकते हो यार, बहुत नीचे आ चुका है सूरज भी। तो ऐसा कुछ सीन है यार। देख सकते हो अभी बारिश होने वाली है बहुत। इतना दिन थी यार मेरा व्लॉग नहीं आ रहा था, तो इसलिए मेरा तब का यार काम हो रहा था, इसलिए व्लॉग नहीं आ रहा होगा। तो अब डेली आएगा व्लॉग। तो देख सकते हो थोड़ा बस यार काम है, थोड़ा करना हो चुका है। देख सकते हो यार, थोड़ा बनाना भी छोटा रही है। देख सकते हो आज लादी से हमारी। तो देख सकते हो आया इधर हमारा माता जी का फोटा है यार। तो देख सकते हो आप लोग लादी से पहले यहाँ आया छोटा बाकी से सोई सुको से यार और इतना करो बाकी से। तो हाँ नज़ारा सब देख सकते हो यार। तो बारिश जैसा आने वाला है। देख सकते हो यार, बादल भी हो चुका है यार। अब मैं छत पे ऊपर जाऊँगा कैसा है सीन। तो देख सकते हो यार, मैं रूम के अंदर आ चुका हूँ। तो इधर से बहुत अच्छा नज़ारा है, देख सकते हो यार। तो अभी सांस होने वाली है। अभी तो बज रहा है 5:30। तो मैं 5:30 बजे यार ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। तो छत के ऊपर जाते हैं कैसा सीन है। चलो यार छत के ऊपर जाते हैं। कल मैं छत के ऊपर आ चुका। तो छत का देख सकते हो बारिश भी आने वाली है, तो बहुत बादल हो चुका है। तो देख सकते हो यार, सूरज अभी डूबने वाला है। देख सकते हो यार, बहुत नीचे आ चुका है सूरज भी। तो ऐसा कुछ सीन है यार। देख सकते हो अभी बारिश होने वाली है बहुत सारी। देख सकते हो समुद्र कैसा हो रहा है। देख सकते हो यार, समुद्र में बहुत अच्छा लहरी आ रही है। देख सकते हो इधर भी है, दोनों के है तो बहुत लहरी आती देख सकते हो यार। तो इधर हमारे गांव का व्यू देख सकते हो यार, बहुत अच्छा आ रहा है हमारे गांव का व्यू। तो ऐसा कुछ सीन है यार, देख सकते हो यार। तो अभी सूरज भी ढलने वाला है। तो अभी सूरज ढल जाएगा। तो अब आपड़े नीचे आ चुके हैं थोड़ा केयर पास में। तो देख सकते हो इधर भी बहुत अच्छा माहौल आ रहा है। बहुत अच्छा माहौल आ रहा है इधर से भी। इधर से गाँव का व्यू बहुत अच्छा आ रहा है, देख सकते हो यार। गाँव का व्यू एक नंबर ही है, बहुत अच्छा गाँव का व्यू है। तो अब मेरा व्लॉग डेली आएगा, तो सोना मत भूलना यार। तो डेली व्लॉग आने वाला है, देख सकते हो यार। कितना यार पास में आ चुका है सूरज भी। तो अभी ढलने वाला है सूरज। तो ऐसा कुछ सीन है। तो इधर इधर से कैसा सीन आ रहा है, देख सकते हो यार। बहुत अच्छा फोटो यार आ रहा है। तो बहुत अच्छा यार आ रहा है। तो જોઈ શકો છો यार। तो આપણે जरा से व्लॉग पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं आए तो सब्सक्राइब कर देना। आ इंटरेक्शन वीडियो अपने व्लॉग लाता रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक बाय बाय।